यहाँ पे क्यों सो रहा है भाई? भाई धूप में क्यों पड़ा है? ये बोल नहीं रहा। भाई उठ जा यार, अभी उठाते हैं इसको। सो रहा है क्या भाई? भाई खड़ो, धूप में पागल हो जाएगा। इसको गर्मी लग रही थी तो मैंने इसको छाँव में कर दिया है।